दोस्तों हेल्थ रिलेटेड वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए इंडियन फिटनेस कॉर्नर को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि लेटेस्ट वीडियो देख सकें सबसे पहले आप। सोते समय सांस के साथ तेज आवाज़ और वाइब्रेशन आना खर्राटे कहलाता है। दिन भर काम के बाद रात को चैन की नींद सोने का मजा ही कुछ और होता है। ऐसे में आपका साथी जोर जोर से खर्राटे लेने लगे तो सारा मजा किरकिरा हो जाता है। फिर आप समझ ही नहीं पाते कि खुद सोएं या साथी को उठा दें। खर्राटे लेना साधारण सी परेशानी है, तो आइए जानते हैं खर्राटों को खत्म करने के लिए कुछ ज़रूरी टिप्स। यदि आपका वज़न अधिक है तो अपना वज़न कम कर लें, क्योंकि जो लोग अधिक वज़न वाले होते हैं उनके गले में अतिरिक्त उत्तक होते हैं जो खर्राटों की समस्या को बढ़ाते हैं। सोते समय सिर को थोड़ा ऊंचा करके सोएं या फिर तकिया लगाकर सोएं। इससे आप रुकावट नहीं आएगी और खर्राटे भी नहीं आएंगे। रात के समय हल्का खाना खाएं। कई बार प्रेगनेंसी की वजह से या सोने की स्थिति सही नहीं होने पर भी खर्राटे आते हैं। ऐसे में करवट लेकर सोना चाहिए। पीठ के बल सोने की बजाय करवट लेकर सोएं, इससे सांस की नली में रुकावट नहीं आती है। दोस्तों, इन कुछ टिप्स की मदद से आप खर्राटों की समस्या से निजात पा सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह की जानकारी भरी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।